ओह, तेरे को तो बहुत लंबा चौड़ा खेत मिल गया ये। लंबा चौड़ा कहाँ से मिला ये? इस साल तूने कमाना है ये? चल ठीक है। क्या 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 बोतम सही में? हाँ, चल ठीक। कोई में क्या धली में इमी क्या? अच्छा, और थे वो काग था। अच्छा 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 अच्छा, ठीक है ठीक है। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। तो ठीक है ठीक है। मैं घूमो यार हिसोड़ा ये छा को मैं उठा मैं देखते आम हूँ। अच्छा ना, ठीक है ठीक है। देखो दोस्तों, पहाड़ में कैसे हमारे यहाँ बीजारोपण हो रहा है इस समय। और ये अम्मा जो है इसमें राई बो दी है, इसमें लहसुन बो दिया है। अरे वो तो ठीक है, पैसे बोतल पे ये अब एले खलते डबल नहीं से पहले यहाँ में खलत या ती के पौधे या उधार देना या हीरा सिंह या दिलन में की बोतल है बिगर पैसे नहीं देने हो। हाँ वो भी तो पे अरे खलते एल पैनी से ना ना मैं समझ गई। अल्ले